नमस्कार, मेरे साथ राहुल जी हैं और इनका तेजी से वीडियो वायरल एक हो रहा है। आनंद मोहन जी की आवाज में तेजी से वीडियो, हर वीडियो जाता है वायरल ही जाता है। फिर नया कौन सा वीडियो आपका आया है जो तेजी से वायरल हो रहा है? नया वीडियो यही है कि जैसे आनंद मोहन जी अपने बेटे को बोलते हैं कि बेटा केकर सरकार बनल ह? तो उनके बेटे बोलते हैं भाजपा के, तो आनंद मोहन जी बोलते हैं तो मोदी जी का का भइल? देखिए, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि किसका सरकार बना है। जो उनके बेटा बोलते पूछते हैं कि किसका सरकार बना, तो